कौआ ऊंचाई पर बैठने से कबूतर नहीं बन जाता मिनिस्टर साहब। ये क्या है और क्या नहीं है ये तो वक्त ही दिखलाएगा। गर्म पानी से घर नहीं जलाए जाते, हमारे इरादों से टकराओगे तो सर फोड़ लोगे। गुड्डू भैया का एक बड़ा फेमस डायलॉग है, तो वो शायद मेरे ऊपर बहुत सूट बैठता है। कहते हैं कि शुरू तो मजबूरी में किए थे लेकिन अब मजा आने लगा है। तो वही हाल मेरे साथ हुआ कि शुरू तो मजबूरी में किए लेकिन बाद में मजा आने। कारोबार करें, याद रखें ये नौकरियों से बचें। मुलाजिम कुछ नहीं होता, किसी की मुलाजमत करना और खुद बॉस बनना ये बात होती है। आप खुद बॉस होने चाहिए अपनी जिंदगी के। हमें धमकियां मत भेजा करो, धमकियों से हम डरते नहीं, हम बिगड़ते हैं। शराफत से रहोगे तो शराफत से रहेंगे, बदमाशी करोगे तो हमसे बड़ा बदमाश कोई और नहीं। जमानो कलयुग से विरोध ना थाय तो मोणो मार्केट में न चाले। विरोध थाय ने जेटली कथनी थाय एटलू मोणोनुं आयुष्य वधे। શું કહું છું? હવ હવની વેળા ને હવ હવની પળ પળનું કોમ કરશે હું દેવ મારું કોમ કરે જાય। બોલો। एक जिद के पीछे मैं अपनी जिंदगी दाव पर लगाए बैठा हूँ। या तो ये जिद मेरे को बर्बाद करेगी या ये जिद मुझे उस मुकाम तक लेके जाएगी जहाँ पर मेरे नाम के शोर के अलावा कुछ और मुझे सुना ही नहीं देगा। हम आपसे ये कहना चाहते हैं कि कुछ दिनों के लिए आप अपना कारोबार बंद कर लें तो अच्छा रहेगा। वाह, मैं बोल लूं, हम जो इतना रुपया पानी की तरह आप लोगों पर बांटते हैं वो इसलिए कि आप हमसे आकर बोल रहे हैं कि हम अपना धंधा बंद कर दें। अरे होगा पावरफुल, हमने बड़े बड़ों के पावर ढीले कर दिए। कमिश्नर, इस इलाके में एक ही आदमी पावरफुल है और वो है शमशेर सिंह ठाकुर। पढ़ाई करके कोई राजा नहीं बनता, यह भी एक बहुत बड़ा फैक्ट है कि राजा बनने के लिए पढ़ने की जरूरत नहीं है। शराब की फैक्ट्री भी है तो भी राजा बनोगे। तो राजा बनने के लिए जरूरत किसकी है? समझ की। यहां पे तिलक लाइब्रेरी है जस्ट बगल में, मैं देख रहा था उनकी मूर्ति लगी हुई है, गंदी सी, सब कूड़ा करकट फैला हुआ है, कोई साफ करने वाला नहीं। क्यों? क्योंकि वोट बैंक नहीं है। राजा बनने के लिए जिस चीज की जरूरत है वो है समझ, नॉलेज नहीं। समझ डेवलप करने का सबसे बड़ा तरीका है एजुकेशन।